नमस्कार दी चोवीस तास पेड न्यूज चॅनल तुम्ही पाहू शकता आज धुळे जिल्ह्यामध्ये शंभर टक्के हा पाऊस सुरू आहे परंतु काही लोकांची उपासमारी देखील झाली आहे या ठिकाणी धोपूर भागातील काही लोक या ठिकाणी उपस्थित झाले तुम्ही बघू शकता धोपूर भागामध्ये एक बजार लागतो त्या बाजाराच्या माध्यमातून महानगरपालिकेने त्यांना बंद करण्याचा आदेश देखील दिलाय आपण काही त्या महिलांना विचारू आ, ना आप जे हा काम करतो जो बजार लगाते आप कितने से बंद आहे बंद है आठवा महीना चालू है वजह से बंद है आठ महीने से हम दस साल से लगाते थे लेकिन आठ महीना हुआ हमको बंद कराया अभी जगह देंगे अभी जगह देंगे कुछ जगह दिए नहीं हम बहुत परेशान है महानगर पालिका ने कार्रवाई की है पुलिस ने की है कौन कौन से लोगों ने बंद करवाया महानगर महानगर पालिका ने बंद कराया पुलिस डिपार्जिट ऐसा सुने पुलिस लोग आए थे ते बंद करो नहीं तो हम अंदर उठा के रख देंगे आपको नगर पालिका वाले ने भी दम दिए थे कि अगर दुकान तो माल के साथ हम अंदर कर देंगे खाली तीन घंटे का बाजार होता है कौन से दिन होता है कौन से दिन होता है बुधवार के दिन बुधवार के दिन वो बाजार होता है अपने सोब देखी लाए विचारू दादा आप ये बुध बाजार कितने दिनों से बंद है ये, ये तो इन्होंने बता दिया पर वहाँ ऐसा होता है कि कोई लोग मतलब लड़कियों का नाम देते हैं ये होता है इसलिए वो बाजार बंद करने में है ऐसी सर जी कैसे है की हम तो दुकानदार है वहां क्या होता है उनसे हमको भी लेना देना नहीं पूरे तो हिंदुस्तान के अंदर कहीं ना कहीं बाजार लगता है हर बाजार के अंदर ये मसला आता है दुकानदार की जानव से कभी भी ये मसला नहीं आएगा अब अगर रोड भी कोई कर रहे किसी को छोड़ है तो उसके जवाबदार हम बाजार वाले नहीं है सर आप महानगर पालिका की वहाँ पावती फाड़ते हो सब दिन पाड़ते हैं जितने भी दुकान लगते हैं सब दिन पाड़ते हो वहाँ दुकान है कितने की पावती है पंद्रह रुपए पंद्रह रूपये की पावती है आप कितने साल से वहाँ ये कर रहे हो दस ग्यारह साल हो गए सर हम वो व्यवसाय कर रहे हैं तो दुकानदार है दस बीस हजार का माल लाते हैं और वहाँ बेचते हैं ठीक हमारा बीत के दिन सिर्फ एक ही दिन बाजार लगता है बजाय लक्ष्य शाम चार पाँच बजे तक तो वहाँ देवपुर साइड के लोग होते हैं और दूसरे कई के लोग हाँ। हाँ। दूसरे तरफ हाँ। हाँ। पा, के भी आते हैं ना सामान दूसरे तरफ से भी दुकान लगाते हैं भाड़गाव के भी आते है वहाँ पे दुकान लगाने परोले के भी आते है चट्डी भंजन बेचने के लिए कितने लोग होंगे कितने लोग सब इन धर्म हम लोग क्या है दो तीन सौ दुकान रहती है सब छोटे छोटे गरीब यानी बेवा औरत लोग सब वहाँ पर पेट भरने आते हैं जरा जरा मोहल्ला के साथ अभी कितने दिन से बंद बना आठ महीना हो गया बंद करा दिया हमको दिलासा देते हैं हम यहाँ जगह देंगे हम वहाँ जगह देंगे आराम हम खड़े रहते हैं कोई जगह देते है, नहीं है इससे पहले एस इस साहब बोले बस अगले हफ्ते से आपकी दुकान देवपुर पुलिस के सामने चालू हो जाएंगी हम रास्ता देखे वहाँ पर जतरा आ गई कुछ हमको लगान नहीं दिए हम रास्ता देखते देखते अभी हम कलेक्टर सापकण आहे देणे की तकलीफ हो गई आहे तुम्ही बघू शकता या ठिकाणी ज्या महिला असतील युवक असतील यांचं असं म्हणणं आहे की गेल्या आठ महिन्यापासून हा बाजार बंद आहे आणि आम्ही छोटे मोठे या ठिकाणी वस्तू का विकतो धुळ्यामध्ये देवपूर भागातील नाही तर धुळे जिल्ह्यातील ग्रामीण भागातील देखील या ठिकाणी ते बाजार लावतात सहा घंट्याचा बाजार आहे या ठिकाणी काही राजकीय लोकांनी तो बाजार बंद करण्याचा देखील प्रयत्न केला आसे, आसे आ, लोकर लोकर आ, आ, असेल असं देखील जाणवतंय महा यांनी आज जिल्हाधिकारी यांना निवेदन दिले आयुक्त साहेब पोलीस प्रशासनाने लवकरात लवकर या लोकांकडे लक्ष द्यावं यांची दखल घ्यावं कारण तो आज पावसाळा सुरू आहे जर यांच्याकडे रोजीरोटी नसेल तर अत्यंत वाईट परिस्थिती या लोकांवर आहे तुम्ही बघू शकता लवकरात लवकर महानगरपालिका असेल व आयुक्त साहेबांनी यांच्याकडे लक्ष द्यावं कॅमेरामॅन पप्पी पवार डी चौस जय हिंद Jai Maharashtra.